गुड मॉर्निंग सर। गुड गुड मॉर्निंग सर। मॉर्निंग सर। गुड गुड मॉर्निंग सर। वेरी गुड मॉर्निंग, वेरी गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सर। वेरी गुड गुड मॉर्निंग, वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। Is it visible? Yes, sir. Okay. Now today we are going to discuss an interesting component of your syllabus, and that is choice of techniques. This is actually very early work of Amartya Kumar Sen, Amartya Sen, and it was a part of his, initially it was a part of his research paper written by Amartya Sen for some fellowship. Thereafter, he developed it and presented his PhD thesis topic also on the same, and also developed when he was teaching in Jadavpur University, Kolkata. Then he also developed this issue, and he has written a book on this particular issue. I'm just discussing the issue from his original book. The entire book is devoted to this issue, choice of technique. That runs into 122 pages. The entire book is on this choice technique, 122 pages. But I will just try to confine it, the main issues that are important for you all. This is the book which I'm talking about. This is choice of techniques, an aspect of the theory of planned economic development. This is the title of his book, and from there we have picked up this particular point, that is a choice of techniques. Now, while discussing the choice of techniques, actually Amartya Sen had written that one of the major problems of developing planning is that of choosing between alternative techniques of production. Actually, his book is focused on developing economies, not developed one. Then he says that these countries, while adopting the development planning technique, they face a dilemma of what techniques of production should be chosen. Because there are a number of alternatives that are open to a developing economy. And these alternatives are often quite large. And the amount of capital per unit of labor varies widely from technique to technique. We can have many examples how techniques vary even when we think about a particular product also.
or particular service also. Suppose you think about making of cloth. Now, there are many techniques starting from hand loom to power loom, where large machines are involved and where hands are involved, the hand loom to power loom. Suppose you think about transport, then it may be a choice between trains, buses, cars, and bullock carts. There's so many alternatives are available. Then question is, which alternative techniques should be chosen? And it is very important to discover the implications of choosing one technique rather than another. Because different techniques often imply quite different strategies of economic development, which vary different effects on the performance of economy. One technique may have one effect on the economy, another technique may have another effect on the economy. And again, the question is, what is the ultimate goal of development planning? The choice of technique is not confined only choosing a technique, but many related issues of development involved with that particular technique. As I have given you examples of technology varies from product to product and service to service also. Now, since NERC talks about choice technique with relation to underdeveloped or developing economies, he thinks about a country where there is considerable number of reserve army of unemployed labor. And very interesting thing that I will discuss, which is often quite misleading, and which NERC has focused beautifully, that he says unemployment is often not visible. Unemployment is often not visible. It may be disguised as a result of a particular task being performed by more labor than necessary. If you remember that Ragnar Nux calls it marginal productivity of labor over a wide range is zero. That he says it is the point of disguised unemployment. But Nux says that marginal productivity of the labor is zero. Amar Sen puts it in the same other way. And he says it is not that simple to describe disguised unemployment. And he differentiates between labor and laborer. That is a very important thing. You must focus on this point. He distinguishes between labor and laborer. I will just give you one simple diagram to make you understand what is different between labor and laborer, which are quite often used simultaneously in a single sense, but it is not that. He says, it is not that too much labor is being spent in the production process. I'm repeating, it is not that too much labor is being spent in the production process, but that too many laborers are spending it.
Are you very clear about the sentence that I am talking about? Sir, repeat once. I hope you know the meaning of disguised unemployment. Adrishya Berozgari. How did you define it? Can anybody tell me how you define Adrishya Berozgari, disguised unemployment? Before coming to the diagram and the clarification, I just want to know your opinion. What do you feel about this term? Sir, when more people are employed to do a task than required. Yes, okay. And someone, anybody else? Can you give an example? Your answer is quite correct, but can you give an example? Simple example. Sir, agriculture sector. No, not sector. I'm just talk about a product, any product. Just give me an example by putting some numbers to make it very simple. सर जैसे कि एक पीस ऑफ लैंड में सिर्फ और सिर्फ 5 लेबर्स की जरूरत है, लेकिन अगर वहाँ पे 20 वर्क कर रहे हैं तो वो हमारा डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट हो जाएगा, जो कि रिमेनिंग 15 वहाँ पे एक्स्ट्रा है। नहीं नहीं अब आप देखिए, आपकी बात से क्लियर नहीं हुआ, जैसे मैं मगर इसलिए मैंने कहा नंबर बताइए। जैसे आपने कहा 5 लेबर काम कर की जरूरत है लेकिन 20 कर रहे हैं, अगर बाकी आपने कुछ नहीं कहा। अगर मैं कहूँ 5 लेबर मिलकर 100 किलो उत्पादन कर रहे हैं, 20 लेबर मिलकर 2000 किलो उत्पादन कर रहे हैं, तो एक्सेस कहाँ हो गया? सर जैसे कि मेरे एग्जांपल में था कि वहां पे अगर रिक्वायरमेंट 5 की है, मतलब एक काम करने के लिए अगर वहां पे 20 किलो, अगर आप समझे वही काम तो बताइए ना, वो काम बताइए मुझे। काम का हम लोग उत्पादन से देख रहे हैं ना, प्रोडक्शन से देख रहे हैं ना भाई। जाहिर सी बात है, खेत में काम कर रहा मालिक, आदमी काम कर रहा है, लेकिन हम किस लिए काम कर रहा है? टू गेट आउटपुट, प्रोडक्शन के लिए काम कर रहा है। जैसे यस सर, प्रोडक्शन क्वांटिटी बताइए तो मैं समझाऊं आपको। सर जैसे कि हमें 20 क्विंटल की प्रोडक्शन करनी है, तो उसमें हमें अगर सिर्फ 5 लेबर्स की रिक्वायरमेंट है, जो कि उतना कंप्लीट हो जाएगा उसमें। थोड़ा सा सेंटेंस सही कर लीजिए। जैसे आपके एग्जांपल के, अभी मैं अपना एग्जांपल नहीं दे रहा हूँ, आप ऐसे यूं कहेंगे, सपोज 5 लेबरर काम कर रहे हैं और 20 किलो उत्पादन हो रहा है। ये नहीं, उल्टा नहीं कि 20 किलो जरूरत है तो 5 लेबर लगा रहे हैं, ये नहीं। आप कह रहे हैं खेत में 5 मजदूर काम कर रहे हैं, उत्पादन 20 किलो है। ठीक है, पहला सेंटेंस क्लियर है आपका? यस सर। अब अगला बताइए। सर अगर वहाँ पे हम 20 को 20 लेबर्स वहाँ पे प्रेजेंट है, जो कि सेम काम कर रहे हैं, जो कि वो सिर्फ 5 लेबर्स ही कंप्लीट कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे 20 कर रहे हैं, जो कि नहीं नहीं इसको और सिंपल कर लीजिए। जैसे आपने कहा कि मान लीजिए 5 लेबर काम कर रहे हैं, उत्पादन है 20 किलो, और अगर 8 लेबर काम कर रहे हैं तो भी उत्पादन है 20 किलो, ही तो कहना चाहेंगे ना? यस सर। जिन्होंने कोई कंट्रीब्यूशन नहीं किया प्रोडक्शन में, क्योंकि प्रोडक्शन तो उसके आगे मार्जिनल प्रोडक्टिविटी जीरो हो गई, उसके आगे तो सीमा उत्पादन जीरो हो गया ना। yes, कोई योगदान तो दिया नहीं, तो आप कहेंगे किसका मतलब है कि 5 लेबर की जरूरत थी लेकिन 10 लेबर काम कर रहे थे, तो जो एक्स्ट्रा 5 है वो डिसगाइज्ड है, यही कहते हैं आप? यस सर। एनीबॉडी डस डाउट इन दिस एग्जांपल? नो सर। नो सर। नाउ यू सी द ब्यूटी ऑफ अमर सेन, उन्होंने क्या कहा, तो बिल्कुल एकदम नया डायमेंशन आप सामने में दे रहा हूँ, वहीं से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। ये बात मैंने अभी आपसे की, द इश्यू ऑफ चॉइस ऑफ टेक्निक्स, जो मैंने अभी बात सबसे कर ली, उसके मैंने दो पॉइंट यहाँ पर एक्सप्रेस किया है। हमने लिखा है कि वन ऑफ द मेजर प्रॉब्लम्स ऑफ डेवलपमेंट प्लानिंग इज दैट ऑफ चूजिंग बिटवीन ऑन टेक्निक्स ऑफ प्रोडक्शन। मैंने बात की, बहुत से एग्जाम्पल दिए, बिकॉज वी कैन चूज बिटवीन बुलक कार्ट, बैलगाड़ी टू बुलेट ट्रेन फॉर ट्रांसपोर्टेशन। तो आपके सामने वेरीड अपॉर्चुनिटीज, ऑल्टरनेटिव्स ट्रांसपोर्टेशन है। मैंने आपको क्लॉथ का एग्जांपल दिया, आप हथकरघा से, हाथ से बुन सकते हैं, छोटी मशीन से बुन सकते हैं, और हाईली मैकेनाइज्ड मशीन से भी कपड़े का उत्पादन कर सकते हैं। देयर मेनी टेक्निक्स आर अवेलेबल।
जहां पर लेबर और कैपिटल का रेशियो चेंज होता जाता है. कुछ आएंगे हाईली कैपिटल इंटेंसिव होंगे, कुछ लो कैपिटल इंटेंसिव होंगे, जिसको हम आगे थोड़ा सा अभी एक्सप्रेस करेंगे. लेकिन हमने फिर सेकंड पॉइंट लिखा, बट दिस चॉइस ऑफ टेक्निक इज नॉट कन्फाइंड ओनली टू द इश्यू ऑफ चूजिंग अ टेक्निक, बट इट शुड बी सीन इन अ वाइडर स्पेक्ट्रम. व्हाई? बिकॉज डिफरेंट टेक्निक्स ऑल्सो क्रिएट डिफरेंट इफेक्ट्स ऑन द परफॉर्मेंस ऑफ इकोनॉमी. And whenever we see this choice of technique, Thomasson says this should be seen in the political economic context and situation of the country also. What are the goals? What are the priorities of development planning? That should also be considered for choosing a particular technique. Now, coming to the question of disguised unemployment, which he has focused in his first chapter. So what we are saying, the same is here example, total output and labor. I think it is very simple. When L1 labor is employed, the output curve is shown by Y, that is blue area, that is total output. In vertical, it is a blue line that you see as the output. But when L2 is employed, again it is same level by green output. You can see a green line. Are you getting my point? Yes, sir. Then yes, sir. Question is whether you apply, when you apply L1 labor, your output is given and same output you get by L2 labor, isn't it? Aisa hai ki nahi is example mein? Yes, sir. Yes, sir. So then you say, jo example aapka tha ki 5 labor ne 20 kilo banaya, 20 labor ne bhi 20 kilo banaya, ye to baat kar rahe the aap. Iska matlab hai ki L1, L2 is disguised unemployment. Is it okay? Yes, sir. Yes, sir. Because marginal productivity of labor becomes zero at point L1. वहाँ पे आके तो flat हो गया वो production. Before L1, production output was increasing. But when you reach L1 labor, then it becomes zero. There is no increase in output beyond L1. And if you employ L2, then again same output. Then Amartya asked the final bullet, bottom bullet, but what is the point of applying labor beyond L1? क्वेश्चन समझे आप? अभी आप ये बात कर रहे थे ना कि 5 लेबर से भी 20 किलो बनता है और 10 लेबर से 20 किलो मिलता है, तो सवाल है कि एक्स्ट्रा लेबर हम क्यों लगा रहे हैं? विच वी कॉमनली कॉल डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट L1 L2. This is the common perception of disguised unemployment that we get. बताइए इसमें कोई doubt है कि नहीं? No sir. No sir. No sir. But now see what is disguised unemployment in developing countries in the view of Amartya Sen. Same diagram. The topic is labor and laborers. Labor and laborer. अगर आप इन दो शब्दों का अंतर समझ जाए तो ब्यूटिफुली यू कैन अंडरस्टैंड वॉट इज डिस्गाइज्ड एम्प्लॉयमेंट. देखिए अगेन आई हैव टेकन रादर अमर सेन हैज टेकन L1 पॉइंट. And he say L1 is actually not the number of laborers that we usually think. It is actually L1 labor hours
L1 labor hours that is applied to get that amount of output. Just focus on this diagram. On x-axis, it is labor hours. On y-axis, it is total output. It means OL1 labor hours is required to produce output, that is blue light on y-axis. And on y-dash, that is south axis, it is number of laborers. Number of laborers are two different numbers I have taken. One is P1 number of laborers, one is P2 number of laborers. Now, see, what do you understand by this diagram? Then I will discuss the diagram in detail. Because confusion arises because of we are unable to distinguish between labor and laborer. Shram aur shramikon mein antar nahi kar paate hain. तो अब तक हम लोगों ने डिस्गाइज एम्प्लॉयमेंट की जो बात की है वो हम लोग श्रमिकों के संदर्भ में देख रहे हैं, जबकि वास्तव में श्रम है वो. बताइए क्या समझे आप इसमें, क्या कंफ्यूजन है, तो हम उसको क्लियर करेंगे. अभी बड़ा इंटरेस्टिंग है ये. एंड ही हैज डिवोटेड द फर्स्ट चैप्टर ऑफ बुक ऑन दिस इशू, देन ही शिफ्ट्स टू चॉइस ऑफ टेक्निक विद रेफरेंस टू दिस अंडरस्टैंडिंग. एंड दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग बिकॉज आई डोंट नो दैट इट इज मेंशन इज जनरल टेक्स्ट बुक्स और नॉट, आई डोंट नो. Any answer from anyone? Okay. Sir, yes. Sir, यहाँ पे जो number of laborers है जो कि P1 है, तो सर उसके भी labor hours जो है वो L1 और P2 के भी same है. हम लोग यही तो बात कर रहे हैं. Yes sir, the productivity is same. हम लोग यही बात कर रहे हैं कि मान लीजिए हम ये कहें कि P1 जो number of laborers है वो 5 laborer, ठीक है, वो 5 है. इन 5 लेबरर्स ने कुल 20 घंटे काम किए, दैट इज L1 लेबर आवर्स, ठीक है. P1 इज नंबर ऑफ लेबरर्स, यानी फॉर माय से एग्जांपल 5 लेबरर्स आर देयर, और उन्होंने L1 मींस टोटल 20 आवर्स का वर्क किया, जिससे आउटपुट हुआ ब्लू ब्लू लाइन जो है वर्टिकल, ठीक है, वाई इज आउटपुट, इतना प्रोडक्शन हुआ. Because at L1, marginal production becomes zero. तो उसका curve flat हो गया, जो last curve मैंने बताया था. Last curve मैंने सिर्फ upper part लिया था. अब हम lower part में add कर रहे हैं. Now, again repeat example. 5 laborers producing at L1 labor hours this much of output. That is L1Y. अगर 5 लेबरर्स ने 20 घंटे काम करके इतना उत्पादन किया, तो हर लेबर का कितना वर्किंग आवर हुआ? फाइव लेबरर्स 4 आवर्स, लेबर आवर्स 20 लेबर आवर्स, तो व्हाट इज द पर लेबर आवर? फोर आवर्स. Now you come to P2. Suppose P2 is 10 laborers. But 10 laborers again working, total work is 20 hours to produce that much.
तो व्हाट इज द पर पर लेबर आवर नाउ सर 2 आवर्स 2 आवर्स दैट इज यू सी 10 ए एंड 10 बी दैट इज दैट दिस ट्रायंगल इज दैट ट्रायंगल आई एम मेकिंग ट्रायंगल्स एट पी1 इज दिस 10 बी दैट यू कैन से 10 थीटा और 10 अल्फा अल्फा और बीटा यू कैन सो आई हैव पुट ए एंड बी It means 10 A and 10 B. 10 A is less, 10 B is more. It means actually it is not the number of laborers, but it is actually the labor hours per person a decrease. For same amount of work, more laborers are required. Therefore, P1, P2 is number of laborers. That is disguise and employment, what Amar Sen says. Because when you put more laborers, per person contribution reduces, that is per person labor hours reduces. That should be understood between different between labor and laborer. And the reason is that because we don't focus the reduction contribution of each labor. We say, okay, 5 workers were working, now 10, it means extra 5 is disguised. But if you look at this concept also, that is per person contribution has decreased. It is not that extra persons were sitting without doing any work. They were also involved in the work, but per person contribution average had come down. जैसे हम लोग इसको हम लोग एग्जाम्पल जैसे आपने किसी ने कहा एग्रीकल्चर में एग्जाम्पल बहुत सिंपल है हम लोगों का हम लोग कहते हैं ठीक है एग्रीकल्चर में एक फैमिली में मान लीजिए 5 लोग हैं किसी के पास काम नहीं एक छोटा सा खेत है 2 लोग काम करेंगे तो पर्याप्त हो जाएगा लेकिन वहां 5 लोग काम कर रहे हैं इसका मतलब नहीं कि बाकी 3 वहां पे जाके खाली बैठ गए खाली देख रहे हैं क्या काम कर रहे हैं बाकी 2 वो 5ों काम कर रहे हैं लेकिन हर का लेबर आवर कम हो गया इसलिए लेबर एंड लेबरर कुल श्रम और श्रमिक इन दोनों में अगर हम लोग अंतर करते हैं तो ये बहुत ब्यूटीफुली हमें एक नया कंसेप्ट देता है डिजायर एम्प्लॉयमेंट का नाउ दिस व्हाट आई हैव डिस्कस्ड आई हैव मेंशनड हियर If you remember that point, तो उन्होंने लिखा है अमरसेन में अमरसेन का ही पॉइंट पिक किया मैंने कि the confusion arises because not distinguish between labor, that is labor hours and laborer. It is not that too much labor is being spent in the production process, but that too much it plays too much. It should be too much that too much laborer are spending it. वो कहते हैं कि बहुत अधिक श्रम नहीं लगाया गया बल्कि उसी श्रम को बहुत अधिक श्रमिकों ने किया है ये अंतर है यानी 20 घंटे को अधिक श्रमिकों ने किया है न कि हमने 30-40 घंटे लगा दिए हैं काम करने में डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट दस नॉर्मली टेक्स द फॉर्म ऑफ स्मॉलर नंबर ऑफ वर्किंग आवर्स पर लेबर ये अमरसेन का कंसेप्ट है बिल्कुल डिफरेंट कंसेप्ट है इसलिए वो कहते हैं डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट सामान्यतः पर लेबरर कम वर्किंग आवर के रूप में हम एक्सप्रेस करते हैं एंड लास्ट डायग्राम यू कैन रिमेंबर द मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ लेबर बिकम्स निल विद OL1 लेबर आवर्स ओवर लेबर आवर्स मार्जिनल प्रोडक्ट बिकम्स निल बिकॉज एट दैट पॉइंट द प्रोडक्शन कर्व बिकम फ्लैट And labor is not applied beyond this point. इसके बाद हम labor hours की बात तो नहीं कर रहे हैं. The working population being OP2, अगर OP2 working population है, OP2, जो मैंने आपसे कहा था कि disguised employment के रूप में developing country में बहुत ज्यादा लोग available हैं, तो वो कह रहे हैं कि if labor working population OP2, अगर वो काम कर रहे हैं OP2, Then he says, each put 10 alpha or 10 A hours of work. 10 A. It ho gaya. Shramikon ki sankhya aur shram ghanton ka ratio. 10 A. Jo lower hai. 10 A is lower than 10 B. In this diagram, 10 B represents normal working hour per labor. Wo keh raha hai ki jo 10 B hai, wo samanya shram ghante hona chahiye per vyakti. आपके 8 घंटे काम करना है तो प्रति व्यक्ति 8 घंटे काम कर दैट इज P1 बट व्हेन इट इज P2 तो हर व्यक्ति 6 ही घंटे काम कर रहा है जबकि नॉर्मल वर्किंग आवर इज एट P1 इज 10
B, that represents the normal working hour. But P2, it is less working hour per laborer. I think now it is very simple. The normal working hour, we have shown by P1, that total working labor hours is L1. But when same working hour L1 is put by P2, it means it is less than normal working hour per laborer. That is the main difference between 10B and 10A. 10B represents normal working hour per person, and 10A represents less than normal working hour per person. That is why P1, P2 is known as disguised. That I have written in this diagram, 10B represents normal working hour per laborer. So the job can be done by OP1 laborer keeping normal hours. I'm again repeating. Normal working hour, P1 laborer, we can get our output, that is at point Y, curve Y. So the job can be done by OP1 laborers keeping normal hours. In this sense, P1, P2 population is surplus. Thus, while marginal productivity of labor is nil at point L1 only, that of the laborer is nil over the range P1, P2. The P1, P2 range mein laborer jo hai, unka marginal productivity zero ho jata hai. Because at point L1, marginal productivity labor becomes zero. This represents the volume of disguised unemployment. The P1, P2 represent volume of disguised employment because he differentiates between labor and laborer and the working hours per person. I believe that it should be very simple for you now. Now, if you have any questions, just tell me. Aasan hua ki nahi samajh pana? Yes, sir. And it's a little different, different from what we get in normal books. So, jo aapka concept 15-20 minute pehle tha, usme kuch naya juda ki nahi bataiye? Yes, sir. Yes, sir. आप बहुत धीमे बोल रहे हैं, बहुत धीरे बोल रहे हैं। Yes, sir. उत्साह की कमी लग रही है? नहीं, sir. बहुत कमी लग रही है मुझे. मैं इसलिए बात करता हूँ आपसे कि ये थोड़ी डिफरेंट चीजें हैं. जब भी आप एग्जाम में चार लाइन बस ये लिख दीजिए, बट दैट मेक्स योर आंसर टोटली डिफरेंट फ्रॉम द क्राउड, टोटली डिफरेंट फ्रॉम द क्राउड. बहुत सिंपल चीज है, केवल आपको वन स्मॉल पैराग्राफ, वन डायग्राम, दैट्स ऑल. हम लोग खुद समझ रहे हैं, लेकिन हम लोग उसको जब लिखेंगे तो बहुत छोटा सा लिख देंगे, बट दैट विल मेक ए ब्यूटिफुल एक्सप्रेशन. कभी कभी डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट शॉर्ट नोट्स बहुत आता है, बहुत एग्जाम में आता है शॉर्ट नोट डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट. नॉर्मली सब लोग वही लिखते हैं जो मैंने आपसे पूछा था, तो आपने सबने वही कहा था. और एक डायग्राम जो इसके पहले वाला था, वो डायग्राम बताते हैं, बस ये डायग्राम बता देंगे भाई एल वन एल टू जो है वो डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट है. क्योंकि हम लोग तब तक लेबर और लेबर आवर्स में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाए थे. नाउ आई होप इट हैज cleared our understanding with a wider concept and very simple diagram. That's why I have given a couple of bullet points to just explain what I have explained earlier also. Koi doubt hai isme bataye aapko? No, sir. Okay. Let, no, sir. Let us move forward. Now, I'm talking about his next chapter, that is choice of technique, a simple model, because he has developed in some other multi-sectoral products also, but we are just, because his main argument confines, for our understanding, confines to a simple model of choice of technique. Now he has taken a two-sector model. He calls sector A, that is advanced sector, and sector B, it is backward sector.
And he assumed that, in his own words, I have picked up his words, we are looking the economy at the point of time when sector A, that is advanced, is just being started by the government. उन्होंने पूरी इकोनॉमी को दो सेक्टर मॉडल के रूप में एक्सप्रेस किया है. सेक्टर ए एडवांस सेक्टर है, सेक्टर बी बैकवर्ड सेक्टर है. उन्होंने कहा कि जो सेक्टर एडवांस सेक्टर है, बिकॉज इट इज डेवलपिंग इकोनॉमी, वे जस्ट स्टार्टेड द प्लानिंग डेवलपमेंट प्लानिंग प्रोसेस, दे जस्ट स्टार्टेड सेक्टर ए, एंड बीइंग अ डेवलपिंग इकोनॉमी द इन्वेस्टमेंट कैपेसिटी ऑफ द गवर्नमेंट इज लिमिटेड by the extent to which a technical surplus of production over consumption exists in sector B. उन्होंने कहा कि चूंकि एक डेवलपिंग इकोनॉमी है, इसलिए गवर्नमेंट की इन्वेस्टमेंट कैपेसिटी है वो लिमिटेड है. लिमिटेड कैसे है कि जब बिकॉज डोमिनेंस इज बैकवर्ड सेक्टर, वो कह रहे हैं कि बैकवर्ड सेक्टर में जो भी हम टेक्निक यूज कर रहे हैं उसकी वजह से जो प्रोडक्शन हो रहा है उस प्रोडक्शन से हम एक हिस्सा कंज्यूम कर रहे हैं. तो सपोज प्रोडक्शन हो रहा है 100 किलोग्राम और 100 रुपीज, कंज्यूम कर रहे हैं 80 रुपीज, तो सरप्लस हो गया 20 रुपीज. तो दैट सरप्लस इज बींग इन्वेस्टेड. That surplus is being invested, and that surplus is the investment capacity of the government. Is it okay? Samajh paya na? Because I'm making it very, very brief and simple. As I told you right now, that it is 122 pages of the book, which I am giving you in. Only slides, 18-20 slides. It is very difficult for me actually to confine every important point and to be brief and very interesting and simple also. If you have any doubt, just ask your questions. Now, sector A is subdivided, the advanced sector subdivided into two departments, department one, department two. The former producing capital good, means department A producing capital goods, and latter producing corn, which we assume is the only consumer good. I think very simple. जो advanced sector है, जो advanced sector है, उसको भी उन्होंने दो department में सब divide किया. Department A जहाँ पर capital goods produce हो रहा है, department B जहाँ पर consumer good produce हो रहा है. और उन्होंने कंज्यूमर गुड को कॉर्न के रूप में कहा है, दिस इज कॉर्न, कि ये प्रोड्यूस हो रहा है, कंज्यूमर गुड प्रोड्यूस हो रहा है. नाउ ही हैज टेकन सम मोर अजम्पशन, दिस इज द सिचुएशन व्हाट अमर सेन हैज अज्यूम्ड, कि इन दिस सिचुएशन द इशू राइजेस ऑफ द चॉइस ऑफ टेक्निक एंड द लेबर सप्लाई टू सेक्टर ए, the advanced sector, is assumed to be perfectly elastic at the subsistence wages due to presence of unemployment in sector B. आप समझ गए होंगे, अभी हम लोगों ने यही बात की disguised unemployment की. हम लोगों ने कहा था कि वो जो extra workers हैं जिनका कोई contribution in production नहीं है, जो less working hour में काम कर रहे हैं क्योंकि उनके पास दूसरा कोई काम नहीं है, और ये डेवलपिंग कंट्री है, वहां पर पॉपुलेशन की रिजर्व आर्मी है, जो रिजर्व आर्मी उन्होंने यूज किया, रिजर्व आर्मी है वहां पर काम करने के लिए. बिकॉज टिल नाउ द इकॉनमी इज डोमिनेटेड बाय सेक्टर बी, इकॉनमी इज बैकवर्ड इकॉनमी, एंड गवर्नमेंट हैज जस्ट स्टार्टेड सेक्टर ए, एडवांस इकॉनमी को गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है, तब उसको एज्यूम कर रहे हैं कि सेक्टर बी बैकवर्ड है, वहां पर अनएम्प्लॉयमेंट, लोगों की संख्या बहुत बड़ी है रिजर्व आर्मी, देयरफॉर दे आर अवेलेबल टू वर्क इन सेक्टर ए
एट अ सब्सिस्टेंस वेजेस, जीवन निर्वाह मजदूरी पर ही वो काम करने के लिए उपलब्ध हैं। और गवर्नमेंट ने सेक्टर ए स्टार्ट किया है, और सेक्टर ए के लिए हमने लिखा है कि गवर्नमेंट के पास बहुत लिमिटेड रिसोर्सेज हैं इन्वेस्टमेंट करने के लिए, और वो रिसोर्सेज हम एज्यूम कर रहे हैं कि जो जो सरप्लस क्रिएट हो रहा है बैकवर्ड सेक्टर में, दैट इज बीइंग मैनेज्ड बाय द गवर्नमेंट थ्रू टैक्सेशन और सम अदर मींस। वही पैसा गवर्नमेंट के पास आया है सरप्लस में, एंड द क्वेश्चन इज हाउ टू इन्वेस्ट इट, दैट इज द चॉइस ऑफ टेक्निक। द डिसीजन मेकिंग क्वेश्चन इज हाउ टू इन्वेस्ट दैट सरप्लस व्हिच इज अवेलेबल इन सेक्टर बी। नाउ टेल मी, इज देयर एनी कंफ्यूजन in the background or situation what Amarsen has assumed for discussing choice of technique? Please read it. I'm not in hurry because we will take 2 days to discuss this. It will not be able to, I will not be able to discuss it today only. If you want to address the issue in little wider focus, then have to take 2 days. Therefore, you take your time and try to understand. I'm not getting any voice from your side. Sir, please repeat it briefly once more. Okay. Tell me, where is the confusion? Sir, point number 2, the investment capacity of the government. Okay. In English or in Hindi? Or in both? Sir, both. Both, okay. देखिए, अमर सेन ने उसे कहा कि हम एक बहुत सिंपल सा मॉडल ले रहे हैं जहां पर उन्होंने दो सेक्टर कंसीव किया है, सेक्टर ए, ए फॉर एडवांस्ड, सेक्टर बी, बी फॉर बैकवर्ड। ठीक है, ए और बी दो सेक्टर है। रिमेंबर जो हमने शुरू में कहा था कि दिस चॉइस ऑफ टेक्निक इश्यू इज विद रिलेशन टू डेवलपिंग इकोनॉमीज, इट इज नॉट फॉर डेवलप्ड इकोनॉमीज, एंड इन डेवलपिंग इकोनॉमीज the capacity of government with reference to investment is very limited. Government always faces shortage of investment funds. विकासशील देशों में सरकार के पास निवेश के लिए कोषों की उपलब्धता बहुत सीमित होती है, तो वो ये भी अज्यूम करना है कि बैठे एक डेवलपिंग इकोनॉमी है तो आप, ये समस्या है नंबर वन। नंबर टू, वो एज्यूम कर रहे हैं कि चूंकि डेवलपिंग इकॉनमी है, मेनली बैकवर्ड सेक्टर पर डिपेंडेंट है अभी तक, बैकवर्ड सेक्टर डिपेंडेंट है ना अभी तक, और पहला पॉइंट था, और उन्होंने एडवांस सेक्टर को जस्ट स्टार्ट किया है। फर्स्ट बुलेट देखिए, वी आर लुकिंग द इकॉनमी एट द पॉइंट ऑफ टाइम व्हेन सेक्टर ए इज जस्ट बीइंग स्टार्टेड बाय द गवर्नमेंट। अब सवाल है कि जब गवर्नमेंट ने सेक्टर ए को स्टार्ट किया है तो उसमें इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा कहां से आएगा? तो देन ही क्लैरिफाइज दैट इन्वेस्टमेंट विल बी अवेलेबल फॉर द गवर्नमेंट फ्रॉम सेक्टर बी, बिकॉज देयर इज सेक्टर बी व्हिच इज प्रिवेलिंग इन द इकॉनमी। अब वो कह रहे हैं सेक्टर बी में से इन्वेस्टमेंट कैसे आएगा, तो ही गिव्स फॉर एग्जांपल कि सेक्टर बी में जो प्रोडक्शन हुआ उसमें से आप कंजम्पशन माइनस कर दीजिए। मानिए प्रोडक्शन हुआ आपका, मैंने एग्जांपल दिया, प्रोडक्शन हुआ आपका 500 रुपीस का और कंजम्पशन हो गया उसमें से 400 रुपीस का, तो बचा 100 रुपीस। तो वो कहते हैं
कि गवर्नमेंट इज एबल टू टेक दैट 100 रुपीज फ्रॉम सेक्टर बी इन फॉर्म ऑफ टैक्सेशन और बाय एनी अदर मींस एंड दैट इज बीइंग इन्वेस्टेड टू डेवलप सेक्टर ए. जो 100 रुपए का वहां पे अतिरेक हुआ, सरप्लस हुआ, उसे सरकार ने कर के द्वारा या किसी अन्य उपाय के द्वारा उसे ले लिया और जिसको वो इन्वेस्ट कर रहा है और वो अमाउंट छोटा सा है, लिमिटेड अमाउंट है. दैट वाज पॉइंट नंबर बी. फिर वो कहते हैं कि जो सेक्टर ए है, जो एडवांस है, इसको स्टार्ट करे गवर्नमेंट, उसमें दो दो हिस्से डिवाइड करे, डिपार्टमेंट ए और डिपार्टमेंट बी. डिपार्टमेंट ए कैपिटल गुड्स प्रोड्यूस कर रहा है और डिपार्टमेंट बी कंज्यूमर गुड प्रोड्यूस कर रहा है. And he says, say one product example for consumer goods. Say corn is the only consumer good. ये उनका simple model है. आगे उनका multiple model भी है, जिसको जो हमारे civilization में नहीं होगा, उसमें उन्होंने number of products लिए हैं. तो the simple model is confined to only one product model. That is, he assumes corn is the representative of the consumer goods in this simple model. डिपार्टमेंट ए कैपिटल गुड, डिपार्टमेंट बी कंज्यूमर गुड, एंड कंज्यूमर गुड का एग्जाम्पल उन्होंने कॉर्न के रूप में लिया. नाउ इज इट क्लियर नाउ और शुड आई गिव यू सम मोर एग्जांपल्स? यस सर, क्लियर है. ठीक है. नाउ इन दिस बैकग्राउंड अमर सेन सेज दिस चार्ज ऑफ टेक्निक इश्यू इज बेस्ड ऑन सम एजम्पशंस. उन्होंने कुछ मान्यताएं ली हैं उसकी. I'm just putting those assumptions now. कि उन्होंने क्या क्या मान्यताएं ली हैं. Number one is capital goods can be made by labor alone. ये हमने बात की थी, जो capital good है उसमें हम लोग श्रम को ही लिया है कि श्रम की बात कर रहे हैं. लेबर अलोन वो कैपिटल गुड बन सकता है. कैपिटल गुड्स डू नॉट डेप्रिशिएट एंड लास्ट फॉर एवर. उन्होंने एज्यूम किया कि कैपिटल गुड अब डेप्रिशिएशन नहीं हो रहा है उसका, उसको उसको हम लोग कांस्टेंट मान के चल रहे हैं कि वही है, लास्ट फॉरएवर वो बना रहता है. यानी मशीन से मशीन, ही हैज अज्यूम द मशीन इज एज अ कांस्टेंट. देयर आर ओनली टू फैक्टर्स प्रोडक्शन, कैपिटल गुड्स एंड लेबर. केवल पांच दो साधन हैं, पूंजीगत वस्तुएं हैं यानी मशीन है एंड लेबर और श्रम है. देयर इज नो वर्किंग कैपिटल, कोई कार्यशील पूंजी नहीं है. देयर आर कांस्टेंट टेंड टू स्केल, पैमाने का प्रतिफल स्थिर है. All techniques have the same period gestation. हर तकनीक की gestation period यानी परिपक्वता अवधि, यानी जब आप काम शुरू करते हैं और जब आपको उसका परिणाम मिलता है वो सेम है. The real wage rate per labor hour is the same for all the techniques and is constant through time. सभी टेक्निक के लिए real wage rate per labor hour is same. वो सेम है. यानी लेबर आवर के लिए वेज रेट जो है वो चाहे कैपिटल गुड में काम करे चाहे कंज्यूमर गुड में काम करे वो सेम है. एंड दैट इज कांस्टेंट थ्रू टाइम. और जितने भी समय की बात करें वो कांस्टेंट है. द वेज बिल इज एंटायरली कंज्यूम्ड एंड द सरप्लस एंटायरली रीइन्वेस्टमेंट. जो भी मजदूरी है वो पूरा उपयोग की जाती है और जो सरप्लस है वो पूरा रीइन्वेस्ट कर दिया जाता है. देयर इज नो प्रोग्रेस ऑफ टेक्नोलॉजिकल नॉलेज ओवर टाइम. और जिस समय की हम बात करें उसमें कोई टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन नहीं है. एक गिवन टेक्नोलॉजी है जिस पर आप काम करें, आदर कैपिटल इंटेंसिव और लेबर इंटेंसिव. दीज आर अ फ्यू अजम्पशंस ऑन विच हिज इश्यू इज बेस्ड. नाउ प्लीज रीड ऑल दीज अजम्पशंस एंड टेल मी इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम, देन आई कैन डिस्कस. Then we'll come to criteria of choosing. So point number four. Point number five. Sir, three. So point number four. Four. Three also. Three also. Okay. No, starting from three. What is the problem in point number three? I believe that. Sir, working capital, what will be, okay, sir, there is nothing. Okay, I understand. The problem is of working capital. In Hindi, it is known as Karyashil Punji. Okay.
वर्किंग कैपिटल इंक्लूड्स सो मेनी कॉम्पोनेंट्स. आई एम जस्ट गिविंग यू सम कॉम्पोनेंट्स टू अंडरस्टैंड, सच एज कैश इन हैंड. आई एम टॉकिंग अबाउट एन एंटरप्रेन्योर और प्रोडक्शन यूनिट. कैश इन हैंड इज अ पार्ट ऑफ वर्किंग कैपिटल. द रॉ मेटीरियल्स अवेलेबल इन द एंटरप्रेन्योर, दैट इज ऑल्सो वर्किंग कैपिटल. इन प्रोडक्शन प्रोसेस अनफिनिश्ड गुड्स इज ऑल्सो वर्किंग कैपिटल. द फिनिश्ड गुड्स इन द स्टोर इज ऑल्सो वर्किंग कैपिटल. दिस ऑल नो एज वर्किंग कैपिटल. इज इट ओके नाउ? कार्यशील पूंजी क्या है? यस सर. किसी उद्यमी के पास जो नकदी उपलब्ध है वो उसकी कार्यशील पूंजी का भाग है. जो उसके पास कच्चा माल उपलब्ध है वो उसकी कार्यशील पूंजी का भाग है. जो प्रोडक्शन वो कर रहा है, अभी प्रोडक्शन पूरा बना नहीं है, अभी आधा ही बना है, वो भी वर्किंग कैपिटल में जुड़ेगा. जो प्रोडक्ट बन गए हैं और उसके पास भंडार में है, अभी वो मार्केट में भेजा नहीं है उसने, वही वर्किंग कैपिटल है. दीज ऑल आर नोन एज इन वन सिंगल वर्ड वर्किंग कैपिटल. इसलिए हम लोग वर्किंग कैपिटल की बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग सिर्फ बात कर रहे हैं कैपिटल गुड लेबर की. क्योंकि वर्किंग कैपिटल लेंगे तो फिर तो उनका ये डिस्कशन और डिफरेंट हो जाता है. इनका सिंपल मॉडल में वी आर नॉट एज्यूमिंग इन वर्किंग कैपिटल, वी आर जस्ट एज्यूमिंग ऑन टू फैक्टर प्रोडक्शन, कैपिटल गुड एंड लेबर, मशीन और श्रम, बस उनका इतना हम ले रहे हैं बस, और हम कोई वर्किंग कैपिटल नहीं ले रहे हैं. इज इट ओके नाउ? पॉइंट नंबर 3. यस सर. नाउ व्हिच अदर पॉइंट्स यू वांट टू अंडरस्टैंड? सर पॉइंट 4. पॉइंट 4 तो सब सिंपल होना चाहिए सर. ये कांस्टेंट ही क्यों होगा? There's a term called gestation period. Gestation period जब हम लोग use करते हैं तो उसका मतलब होता है कि the day we start any project and the day when the product start giving us production, the time difference between first and last day is known gestation period. हमने T1 टाइम पर कोई परियोजना प्रारंभ की, T1 टाइम पॉइंट पर परियोजना प्रारंभ की, और T2 टाइम आने पर वो परियोजना पूरी हो गई और उसका उसका उत्पादन प्रारंभ हो गया, तो T1 से T2 तक का टाइम परिपक्वता अवधि या फलदायक अवधि कहलाता है, जेस्टेशन पीरियड. Is it okay? Yes, sir. अब मुझे एग्जाम्पल बताइए. सपोज वी टॉक अबाउट अ न्यूक्लियर पावर प्लांट, इसका जेस्टेशन पीरियड बड़ा होगा या छोटा होगा? सर बड़ा होगा. बड़ा होगा सर. बड़ा होगा यानी आपको कई साल लग जाएंगे. आज आपने स्टार्ट किया और कई साल बनेगा. और एक ब्रिज पुल, उसका जेस्टेशन पीरियड एज कंपेयर न्यूक्लियर पावर प्लांट छोटा होगा. यू अंडरस्टैंड ब्यूटीफुली कि व्हाट इज जेस्टेशन पीरियड, विच डिफर्स फ्रॉम प्रोजेक्ट टू प्रोजेक्ट. इसलिए हम लोग कहते हैं कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स होते हैं, इंपॉर्टेंट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट, वो लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट होते हैं और उनका जेस्टेशन पीरियड लंबा होता है. ठीक है, लेकिन यहां पर उन्होंने एज्यूम किया है, देखिए इंपॉर्टेंट है, एज्यूम किया है कि हर टेक्निक का जैसे पीरियड समान है. बताइए बात समझे कि नहीं आप? क्यों एज्यूम किया है उन्होंने ये? अदरवाइज अगर जैसे पीरियड की बात, फिर आपको चुनने में मुश्किल आती. कि जब समान जैसे पीरियड, तब आप सोचिए कि आप कौन सा टेक्निक इस्तेमाल करेंगे.
you just look at the assumptions. All these assumptions will very clear. We will discuss the main diagrams and main discussion points. Also technique. जब issue आएगा तो आपको बहुत clear भी हो जाएगा. क्योंकि जब मैंने एग्जाम्पल दिया आप सोच रहे होंगे हम तो डिफरेंट जस्टिस पीरियड की बात कर रहे हैं. मैंने जब बात की तो डिफरेंट प्रोजेक्ट्स की बात की मैंने आपको. मैंने कहा एक स्मॉल ब्रिज ओवर अ रिवर और अ न्यूक्लियर पावर प्लांट, दे आर टू डिफरेंट प्रोजेक्ट्स, सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ द टर्म जस्टिशन पीरियड. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट टेक्निक, हम टेक्निक की बात नहीं कर रहे थे, हम केवल एक प्रोजेक्ट की बात कर रहे थे ताकि आपको परिपक्वता अवधि शब्द का अर्थ समझ में आ जाए. यहां पर हमारे अर्जुन कर रहे हैं कि हम जो भी टेक्निक अपना रहे हैं चाहे वो कैपिटल इंटेंसिव हो चाहे लेबर इंटेंसिव हो, वो किसी भी काम के लिए जिसमें पीरियड समान है, जब हम उस काम को शुरू कर रहे हैं जब उस काम को खत्म कर रहे हैं उसमें ड्यूरेशन समान है, तभी तो हम चॉइस ऑफ टेक्निक इश्यू आएगा कि हम कौन सा चुने इसमें से. इज इट ओके नाउ? यस सर. इफ यू हैव एनी डाउट then please ask the questions so that I can give you more examples, but you should be very clear, very it should be very simple and very clear in your mind, because this choice technique little difficult, because Amar Sen is always very difficult, but I'm trying my best to make him very simple and interesting also. Then he says real wage rate per labor hour is same. That is not if but is. I will make correction and share the corrected PPT also. I have not shared any PPT till now. Now time comes when I start sharing also. Because it is now end of January, then I will start sharing. All which I have taught earlier also. And please don't be worried for that. And then wage bill is consumed and the surplus entirely reinvested, which I am discussing right now. कि जो भी सरप्लस क्रिएट होता है वो पुनः निवेशित किया जाता है और जो वेज बिल है उसका पूरा इस्तेमाल हो जाता है, वो हम अभी डायग्राम में बहुत क्लियरली देखेंगे इसके. एंड देयर इज नो प्रोग्रेस ऑफ टेक्नोलॉजिकल नॉलेज ओवर टाइम. अगर टेक्नोलॉजिकल नॉलेज चेंज हो जाएगा तो फिर हमारा पूरा चॉइस टेक्निक बदल जाएगा. इसलिए कर अभी जिस टाइम की हम बात करें उसमें कोई टेक्नोलॉजिकल नॉलेज में कोई प्रोग्रेस नहीं हुआ. दीज आर 8 अजम्पशंस इन एडिशन टू हिज परसेप्शन ऑफ द कंट्री बैकग्राउंड व्हाट वी हैव डिस्कस सो फार. ही हैज बेस्ड हिज इशू ऑफ योर टेक्निक ऑन दीज अजम्पशंस. Is it okay? All the 8 or any doubt or is want some more clarification? Koi problem hota hai isme se? No sir, koi problem. Okay. No sir. Then we come to criteria of choosing, because number of economists have given number of opinions and they have used different concepts. Which criteria should be applied for choosing a particular technique. Now let us first look at the ideas of different economists and then we conclude the choice of technique. Now the criteria of rate of turnover. This criterion was highlighted by Pollack and Buchanan. I'm giving you very briefly what they talk about. So, pehla aap le rahe hain utpadan ki dar ka manak. Jab aap choice of technique, ab choice karne ki baat sochenge, to aapke liye kaun sa aadhar, kaun sa paimana, kaun sa criteria aapke liye काम करेगा किसी एक पर्टिकुलर टेक्निक को चूज करने के लिए. यानी वी आर डिस्कसिंग चॉइस ऑफ टेक्निक, यानी चूजिंग अ पर्टिकुलर टेक्निक, बट व्हाट क्राइटेरिया विल बी अप्लाइड फॉर दैट चॉइस, दैट इज द इश्यू. बिकॉज देयर wide range of criteria also, and which criterion should be given priority in what condition, assuming that condition, that choice will also have
effect on our economic development and growth also. That are the issues. हमने पहले भी एकदम स्टार्ट में कहा था कि किसी एक क्राइटेरिया को चुनना केवल टेक्निक का चुनना ही नहीं है, बल्कि उसके इकोनॉमिक डेवलपमेंट पर पड़ने वाले प्रभाव भी अलग हो जाते हैं. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? मैंने शुरू में बात की, दे आर वाइड रेंज ऑफ टेक्निक्स. सिंप्लीफाई किया, स्टार्टिंग फ्रॉम द ऑर्थोडॉक्स टेक्निक्स टू अल्ट्रा मॉडर्न टेक्निक्स, वाइड रेंज इन एवरी सेक्टर फॉर एवरी प्रोडक्टिव एक्टिविटी. देयर वाइड रेंज ऑफ टेक्नोलॉजी इज अवेलेबल. नाउ द प्रॉब्लम इज व्हिच टेक्नोलॉजी हैज टू बी चोजन. नंबर वन बात ये आपको ध्यान रखनी चाहिए कि उत्पादन की तकनीकों का व्यापक स्वरूप होता है. पारंपरिक तकनीक से लेकर अत्याधुनिक तकनीक तक बहुत सारे तकनीकी विकल्प आपके सामने उपलब्ध है, चाहे किसी एक उत्पाद की बात करें, चाहे किसी एक सेवा की बात करें. मैंने प्रोडक्ट का भी एग्जांपल दिया था, मैंने टेक्सटाइल का एग्जांपल दिया प्रोडक्ट का. यू कैन प्रोड्यूस स्टील फ्रॉम फर्नेस प्रोडक्शन और अल्ट्रा मॉडर्न प्रोडक्शन. देन आई गिव यू एग्जांपल ऑफ ट्रांसपोर्टेशन सर्विस का एग्जांपल दिया. मैंने कहा फ्रॉम बुलेट कार्ट टू बुलेट ट्रेन, कार्स, एरोप्लेन, ट्रेन्स, एटसेट्रा एटसेट्रा, वैरायटी ऑफ टेक्निक्स आर अवेलेबल. द फर्स्ट क्वेश्चन था, हम लोग किस टेक्निक का चुनाव करें, नंबर वन. नंबर टू, केवल टेक्निक का चुनाव ही ना करें, यह भी देखें कि हर तकनीक का अर्थव्यवस्था के विकास पर अलग अलग प्रकार का प्रभाव भी पड़ता है. तो आपको भी देखना पड़ेगा कि हम जिस तकनीक का चुनाव करेंगे उसका इकोनॉमी पर इफेक्ट क्या होगा. ये क्वेश्चन नंबर टू था. ना क्वेश्चन नंबर तीन, कि जब हम किसी क्राइटेरिया को चुनेंगे और ये देखेंगे उसका तकनीक प्रभाव क्या पड़ता है, तो उस चुनने के पीछे कौन सा मानक काम करेगा, किस आधार पर उसको चुनेंगे हम. ये तीन इश्यूज हैं 64 टेक्निक्स के. तो ये थर्ड इश्यू है कि व्हाट क्राइटेरिया विल प्ले इट्स रोल बिहाइंड चूजिंग अ टेक्निक, दैट वी आर डिस्कसिंग नाउ. आउट ऑफ विच द फर्स्ट वन इज रेट ऑफ टर्नओवर. रेट ऑफ टर्नओवर क्राइटेरियन पहला जो हमने यहां पे लिया है वह उत्पादन की दर का आधार या उत्पादन की दर का मानक, जिसे हाईलाइट किया है मेनली दो इकोनॉमिस्ट ने, जे पुलक एंड नॉर्मन बुखानन ने. मेरी बात आपको समझ में आई कि हम लोग किस बात पर फोकस करने जा रहे हैं आगे. तीन क्वेश्चंस अगर आप लिंक करेंगे तो बड़ा आसान होगा समझ पाना. नाउ जस्ट ब्रीफली व्हाट इज रेट ऑफ टर्नओवर. तुमने लिखा है कि दिस एम्स टू मैक्सिमाइज द रेशियो ऑफ आउटपुट टू कैपिटल. ये जो मानक है वो मानक पूंजी की तुलना में उत्पादन के अनुपात को मैक्सिमाइज करना चाहता है. टर्नओवर इन उत्पादन, उत्पादन की दर मतलब रेशियो ऑफ आउटपुट टू कैपिटल, कि किस प्रकार से हम इस अनुपात को मैक्सिमाइज कर ले, दैट इज रेट ऑफ टर्नओवर क्राइटेरिया. हमने लिखा है कि पुलाक सजेस्टेड दिस मेथड ऑफ चूजिंग बिटवीन इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स व्हाइल डिस्कसिंग द प्रॉब्लम इकोनॉमिक रिकंस्ट्रक्शन ऑन द वॉर डिस्ट्रॉयड इकोनॉमीज. ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद की बात है. ये J.
जे पोलॉक ने कहा कि ये जो मेथड है वो मेथड इस बात पर फोकस करता है कि हम किन परियोजनाओं को चुनें, किन परियोजना में निवेश करें जो अर्थव्यवस्था के पुनर्निर्माण की समस्या के साथ जुड़ी हुई हो, अर्थात अर्थव्यवस्थाएं विश्व युद्ध कारण नष्ट हो गई थी, उन अर्थव्यवस्थाओं के आर्थिक पुनर्निर्माण के लिए हम इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स का चुनाव कैसे करें। तो ही सजेस्टेड दैट दोज प्रोजेक्ट्स शुड बी चोजन विच मैक्सिमाइज द रेशियो आउटपुट टू कैपिटल। ध्यान दीजिएगा, अमर सेन की बुक 1960 में पब्लिश हुई है और मैंने शुरू में कहा आपसे उन्होंने इसको एक रिसर्च पेपर के रूप में 1955-57 यानी मिड 50s में उन्होंने रिसर्च पेपर लिखा था, और यह भी याद होगा कि 40s में उसके पहले वर्ल्ड वॉर हुए थे, तो आप उस वहां से अगर लिंक करेंगे तो समझ में आ जाएगा। यानी वर्ल्ड वॉर के बाद जो सारा फोकस था इकोनॉमिस्ट का और द वर्ल्ड, दैट वॉज ऑन रिकंस्ट्रक्शन ऑफ इकोनॉमीज। और आपको ये बात बहुत अच्छी समझ में आ जाएगी, आपको याद होगा 1944 में जुलाई 1944 में ब्रिटेन वुड्स कॉन्फ्रेंस हुआ था। ब्रिटेन वुड्स अगर आपने सुना होगा तो हैव यू एनी आइडिया अबाउट ब्रिटेन वुड्स कॉन्फ्रेंस? एनीवन? तो नो वन इज सेइंग नाइदर यस नॉर नो। सर जिसमें आईएमएफ एंड वर्ल्ड बैंक से रिलेटेड। यस यस, वेरी वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, एक्सट्रीमली गुड। 1944 में, जुलाई 94 में ब्रिटेन वुड्स कॉन्फ्रेंस हुआ था। ब्रिटेन वुड्स इज अ प्लेस इन यूनाइटेड स्टेट्स, यूएस में। दैट वाज कॉन्फ्रेंस ऑफ मनी एंड फाइनेंस, और उस कॉन्फ्रेंस में ये डिसीजन हुआ था। हम यहाँ पे क्यों एग्जांपल दे रहे हैं ताकि आप इस बात को समझ जाएं। पोलॉक की डिसीजन एक ये हुआ था, डिसीजन दो हुए थे, उसमें से एक डिसीजन था कि हमें एक ऐसा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बनाना चाहिए जो उन देशों की मदद करें जो वॉर में डिस्ट्रॉय हो गई हैं, जिनका वॉर में आघात लगा है, हम कैसे उनका रिकंस्ट्रक्शन कर पाए, बिकॉज रिकंस्ट्रक्शन नीड लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल सपोर्ट, उसके बगैर तो नहीं कंस्ट्रक्शन कर सकती है। तब कहा गया ओके, वील फॉर्म एन ऑर्गेनाइजेशन, एन ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म्ड नोन एज IBRD, इंटरनेशनल बैंक फॉर रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट, IBRD, जिसे हम लोग कॉमनली वर्ल्ड बैंक कहते हैं, वर्ल्ड बैंक कहते हैं। दिस वॉज सेटअप इन दिसंबर 1945, जुलाई 44 का कॉन्फ्रेंस था, डिसीजन हुआ, और उस डिसीजन के बाद दिसंबर 45 में IBRD बना, विच प्रोवाइड्स लॉन्ग टर्म एड, लॉन्ग टर्म एड। लेकिन जब हम लोग कहते हैं वर्ल्ड बैंक, तो वर्ल्ड बैंक याद रखिएगा इज नॉट अ वन ऑर्गेनाइजेशन, इट इज वर्ल्ड बैंक इज ए ग्रुप, वर्ल्ड बैंक ग्रुप है विच इंक्लूड्स 5 ऑर्गेनाइजेशंस ऑफ विच IBRD इज ऑल्सो पार्ट। वी कॉमनली कॉल्ड IBRD इज वर्ल्ड बैंक, बट वर्ल्ड बैंक इज ए ग्रुप ऑफ 5 ऑर्गेनाइजेशंस एक्चुअली। नाउ सेकंड पॉइंट, इन द सेम ब्रिटेन वुड कॉन्फ्रेंस अनदर डिसीजन वाज टेकन, दैट वाज एक ऐसा ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए जो शॉर्ट टर्म फाइनेंस कंट्रीज को दे ताकि वो अपने ट्रेड को स्मूथली ऑपरेट कर सके। ट्रेड रिलेटेड इश्यूज के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए जो व्यापार को सुगम बनाए और व्यापार के लिए अल्पकालिक वित्त, शॉर्ट टर्म फाइनेंस एज अ लोन प्रदान कर सके। डिसीजन ये भी हुआ था, और ये डिसीजन भी उसी कॉन्फ्रेंस में हुआ था ब्रिटेन वुड्स में,
and one organization was again set up in 1945 known as IMF, International Monetary Fund. So IMF gives loans, short term and medium term. World Bank gives aid, long term. दोनों में अंतर है. IMF ऋण देता है, World Bank aid यानी सहायता देता है. दोनों संस्थाएं Bretton Woods Conference के द्वारा बनी थी. Therefore, these two are also known as twins of Bretton Woods. In that light, Polak here says that this is problem of economic reconstruction on the war destroyed economies. उनमें से हम कौन किन परियोजनाओं को चुने रिस्पेक्ट करें तो he says that technique should be chosen which aims to maximize turnover or that is ratio of output to capital. Because in 50s that was the main issue. तो हम लोग अपने आप को वहां पे ले जाएं तब हम बात करें. तो 50s में ये डिस्कशन हुआ था. 50s में ही अमर सेन का पेपर हुआ था एंड फाइनली इट वाज पब्लिश्ड इन अ बुक फॉर्म इन 1960. ये आपका पूरा लिंक कर देगा कि हाँ समझ पाना कि वॉर डिस्ट्रॉयड इकोनॉमीज की बात यहाँ पे कहां से आ जाती है, रिकशन की बात यहाँ पे कहां से आती है. देन यू कैन अंडरस्टैंड इट इज वेरी इंटरेस्टिंगली. इज दिस फर्स्ट पॉइंट इज क्लियर नाउ पोलाक? Yes, sir. Okay. I hope you understand. I know about IMF and IBRD also. As twins of Bretton Woods. Twins of Bretton Woods. The question was asked in many examinations. Which two organizations are known as twins of Bretton Woods? Bretton Woods ke judwa santane kin do ko kaha jata hai? That is, the answer is IMF and World Bank. Or IMF and IBRD rather. Okay. Now, next point is, along with a few other considerations like the export possibility of the goods produced, minimization of capital coefficient was also made a basis for selection. उनका कि rate of turnover के साथ साथ हम कुछ और बिंदुओं पर भी विचार कर सकते हैं. That is, जो हमने उत्पादन किया है उसके export के संभावनाएं क्या हैं? या जहां पर हम कैपिटल लगा रहे हैं उसको मिनिमाइज करने की संभावनाएं क्या है. उनका ये बातें भी एज अ फ्यू अदर कंसीडरेशन उपयोग में लाई जा सकती है. नाउ दिस इज व्हाट पोलैक आर्गुड. नाउ बुखानन नेक्स्ट पॉइंट. द सेम सजेशन इज पुट फॉर आल्सो नॉर्मल बुखानन. उन्होंने भी क्राइटेरियन की बात की है. इन हिज वर्ड्स बुखानन की वर्ड्स में इफ इन्वेस्टमेंट फंड्स आर लिमिटेड the wise policy in the absence of special considerations would be to undertake first those investment having a high value of annual product relative to the investment necessary to bring them into existence. Bahut simple sentence hai and you understand this sentence earlier also. Unhone kaha, Buchanan ne kaha, yadi nivesh yogya kosh simit hai, if investment funds are limited, जो हमने अभी कहा था सेक्टर ए सेक्टर बी में याद कीजिए लिमिटेड इन्वेस्टमेंट फंड्स, उसी को हम यहां पर रिपीट कर रहे हैं. देन वाइज पॉलिसी इन द एब्सेंस ऑफ स्पेशल कंसिडरेशन. तो अगर कोई विशेष बात ना हो, कोई विशेष प्रावधान ना हो, प्राथमिकता ना हो, तो जो सबसे वाइज पॉलिसी या उचित या बुद्धिमत्तापूर्ण नीति होगी वो ये होगी, वुड बी टू अंडरटेक फर्स्ट दोज इन्वेस्टमेंट having a high value of annual product relative to the investment necessary to bring them into existence. तो उनका कहता है ऐसी स्थिति में सबसे उचित निर्णय यह होगा कि हम उन इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स को लें जहां पर इन्वेस्टमेंट की तुलना में एनुअल प्रोडक्शन हाई हो. हम उन प्रोजेक्ट्स को लें यहां पर प्रोडक्शन एनुअल वैल्यू ऑफ प्रोडक्शन शुड बी हाई. दैट इज रेट ऑफ टर्नओवर, दैट इज टू मैक्सिमाइज द आउटपुट एज कंपेयर टू कैपिटल.
this criterion is represented by condition one. This is condition one. When we discuss condition one, condition two of the choice of technique, then again we'll come back. Okay, one condition one means rate of turnover that we have discussed earlier. That is simply Norman Buchanan and J.J. Pollock. Now, please, I have mentioned only in the five small bullet points. It is a large issue, but I have confined the five bullet points. That makes you very clear. If you have any doubt, just please ask me the question if you have any doubt. Still have any doubt. I'm moving a little slow so that you can understand each and every point very clearly. I'm not in hurry. Is it okay? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Okay. This is the criterion of rate of turnover. Now, next criterion, that is maximizing SMP, social marginal productivity, put forward by Kahn, A.E. Kahn. Now, I'm just giving you the brief of this criterion also. According to this, one should try to maximize the social marginal productivity of capital. Thus, from the value added of output as a result of particular investment, the social opportunity cost of employing labor to produce that output is deducted. Now tell me what you understand by these two points first. Focus on these two points and tell me, do you understand the meaning of the term social marginal productivity SMP here clearly? If you understand bullet two, second bullet, then you understand the entire meaning. Just read bullet number two and tell me what is the issue. Is it clear or not? Assuming that in BA part one, you have already read what is the opportunity cost, avsar lagat. If you have read that, is it clear? If clear to you, then you can understand very beautifully. Take a simple word. Agar koi puche aapse avsar lagat kya hai, opportunity cost kya hai, to kya batayenge, bataiye aap. Anyone? The foregone benefit that we incur on choosing a particular. I'm not getting you clearly. Just give me an example again. If you take numerical example, it makes very clear. When we say some numerical example, the concept becomes very clear. That is why we must have. I should not say that we must have knowledge of mathematics and statistics. Although I'm not using that here. In BA1, paper 3, there was little bit of mathematics and statistics were there. Was it interesting or not? Okay. But I can repeat that if you want to have in-depth knowledge of economics, then you please focus on little bit of math and statistics also.
in number of universities in different states, in BA level, there is a compulsory paper called econometrics. That is a combination of economics and mathematics, the econometrics. In which economists discuss the economic theories by applying quantitative input, that is mathematical inputs also. Anyway, my simple question was, what is opportunity cost? I'll give you an example so that it may be very clear. Suppose a person has opportunities of work in two different areas, A and B. एक व्यक्ति को दो अलग अलग क्षेत्रों में काम करने का अवसर है. एक ए है, एक बी है. आई एम ट्राइंग टू मेक इट वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड. अगर वो ए में काम करता है, ए में, तो वहां उसको 400 रुपीज मिलते हैं काम करने के लिए. अगर वो बी में काम करता है तो उसको 500 मिलते हैं काम करने के लिए. So he has an option of choosing between A and B. तो किसे वो चुनेगा? सर B को. B को चुनेगा. क्यों? क्यों चुनेगा? क्योंकि सर यहाँ पे उसको ज़्यादा पैसे मिलते हैं. ज़्यादा पैसे मिलते हैं. यानी जब उसने B को चुना, तो इसका मतलब उसने A को नहीं चुना. ये तो कह रहे हैं? Yes sir. That is, there was an opportunity for the person to work in A, but he has not chosen that opportunity, and he has chosen opportunity B. So opportunity B ko jab usne chuna, to A ko usne chhod diya, to 500 ko chunne mein usne 400 ko chhoda ki nahi? Yes, sir. That is the next best opportunity. Next best opportunity is known as opportunity cost. यानि B को चुनने की opportunity cost A है. आप समझे opportunity cost का मतलब क्या है? Next best opportunity is known as opportunity cost, which he has not chosen. Next best was A. अच्छा मान लिया, इस example को और लेता हूँ. Suppose उसके सामने हम A, B, C तीन विकल्प रखते, ठीक है? तीन. A, जैसा मैंने कहा 400 उसको रिटर्न मिलेगा, B 500 मिलेगा, ठीक है, और C 300 मिलेगा. बट द पॉइंट, A 400, B 500, C 300, किसे चुनेगा? सर B को. B को. सर B. सर B. अगेन द अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑफ B इज A, नॉट C. Because next best is A, not C. समझे कि नहीं आप? Yes sir. हाँ, next best. तो 500 के बाद next best 400 है, तो 500 चुनने की opportunity cost 400 है, जिसे उसने छोड़ दिया है. तो जो आप छोड़ आए हैं, वो आपकी अवसर लागत है, वो opportunity cost है. मेरे ख्याल से बात समझ गए होंगे आप? Yes, sir. अब देखिए, अब सीधे आ जाइए, अगेन सेकंड पॉइंट पे आ जाइए. नाउ इफ यू रीड सेकंड पॉइंट, इट शुड बी वेरी क्लियर टू यू नाउ. दस फ्रॉम द वैल्यू एडेड ऑफ आउटपुट एज अ रिजल्ट ऑफ पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट, द सोशल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट एम्प्लॉइंग लेबर टू प्रोड्यूस दैट आउटपुट इज डिडक्टेड. 500 में 400 घटाएंगे कि नहीं आप? ये तो किया आपने. यस सर. ठीक है.
अब इसके पास एकदम पहले लास्ट बुलेट पढ़िए, लास्ट वाला बुलेट पढ़िए, hence the loss of altered output as a result of drawing labor away from that field into this has to be subtracted from the addition to this field. अब इसको आसान हो गया होगा, आपने देखा था ऑटेड आउटपुट का लॉस वो 400, आपने जब लेबर को सेक्टर ए से हटाकर सेक्टर बी में लगाया जो एग्जांपल था हमारा, तो सेक्टर ए में 400 का लॉस हुआ कि नहीं? यस सर। लेकिन सेक्टर बी में 500 मिले, तो आप कितना किस में से क्या सब्सट्रैक्ट करेंगे, 500 माइनस 400 करेंगे कि नहीं? वो हम उनको बैकवर्ड सेक्टर से शिफ्ट करके एडवांस सेक्टर में ला सकते हैं एट सब्स्टिट्यूशन लेवल, तो वहां पर जो लॉस हुआ यहाँ पर गेन हुआ, उस लॉस से और गेन का डिफरेंस ले लीजिए, दैट इज द वैल्यू एडेड एंड दैट इज द सोशल मार्जिनल प्रोडक्टिविटी. नाउ यू रीड बुलेट नंबर 3. रीड बुलेट नंबर 3. द ऑब्जेक्ट ऑफ पॉलिसी अकॉर्डिंग टू दिस क्राइटेरियन इज द मैक्सिमाइजेशन ऑफ आउटपुट नॉट जस्ट इन द फील्ड्स इन विच वी आर इन्वेस्टिंग बट फॉर द होल इकोनॉमी, मतलब फॉर द होल इकोनॉमी. वो कह रहे हैं ये जो हमारा एसएमपी क्राइटेरिया है ये किसी एक पर्टिकुलर फील्ड में नहीं है ले रहे हैं, बट इंटायर इकोनॉमी के लिए ले रहे हैं, बिकॉज गोइंग टू रिकंस्ट्रक्ट द इंटायर इकोनॉमी नॉट ए पर्टिकुलर सेक्टर. देयरफॉर द वैल्यू एडेड टू आउटपुट नंबर 2 एज ए रिजल्ट ऑफ पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट द सोशल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑफ एम्प्लॉइंग लेबर टू प्रोड्यूस दैट आउटपुट इज डिडक्टेड. अब तो मेरे ख्याल से चारों पॉइंट बहुत आसान हो गया आपके लिए. प्लीज रीड अगेन ऑल 4 पॉइंट्स 1 by 1 एंड इट विल मेक योर अंडरस्टैंडिंग वेरी वेरी क्लियर. इज इट ओके? यस सर. नाउ वी हैव डिस्कस two different points, two different criteria. One was rate of turnover and one was SMP criteria. Now I will not be able to discuss more because I have to go somewhere urgently to university, some meeting is there. Will it take one more day to finish it? Now just tell me one thing, can we meet again in next week? Not on Friday, but on Saturday. Is it possible? Yes, sir. Yes, sir. Okay, then please note it down. Please note it down so that you can don't forget. And you share with other students also that in place of next Friday, we'll meet on next Saturday. Okay, same time, 8 o'clock in the morning. And I'll finish this next time. And I believe that we have covered most of the issues and only a few will be remaining, and that will cover in a week or so. Is it okay? Excuse me, sir. Okay, sir. Okay, thank you so much. Thank you so much. We'll meet again on next Saturday at 8 p.m. 8 a.m. 8 a.m. Excuse me, sir. Yeah, please. Sir, I have a question from previous lecture, sir. Yes. सर आपने जो डाइवर्जेंट और कन्वर्जेंट प्रोसेस जो बताया था सर उसका जो डायग्राम है सर एक बार क्लियर कर दीजिए फिर से. ओके, नेक्स्ट टाइम कर देंगे हम लोग, नेक्स्ट टाइम उसमें थोड़ा सा ऐड भी कर दूंगा कुछ नेक्स्ट टाइम. ओके ओके सर. ओके ओके सर. ओके ओके थैंक यू. एक्सक्यूज मी सर. थैंक यू सर. यस यस somebody is saying something. सर जैसे आपने अभी ये जो पढ़ाया इससे पहले क्राइटेरिया से पहले आपने 3 क्वेश्चन बताया था कि हमें पहला ये कि हम कौन सी टेक्निक यूज कर रहे हैं क्योंकि हर टेक्निक का इम्पैक्ट भी होता है अलग अलग इकोनॉमी पर. इम्पैक्ट अभी आएंगे अभी. यस सर. और दूसरा क्वेश्चन ये था कि उसका इफेक्ट क्या है इकोनॉमी देखना पड़ेगा, वो भी देखना पड़ता है. तीसरा आपने बोला किस क्राइटेरिया पे हम चुनेंगे, यही तीनों तो बताएंगे. मीडिया
क्वेश्चन ये है कि सर हम कौन से टेक्निक चूज कर रहे हैं, ये तो फर्स्ट क्वेश्चन है, बट सेकंड तो ये होना चाहिए ना कि किस क्राइटेरिया पे चूज करें और उसके बाद इफेक्ट। तीनों लिंक्ड है ना, तीनों लिंक्ड हैं, तीनों इंटरलिंक्ड हैं, क्योंकि जो इशू हमारा है वो है चॉइस ऑफ टेक्निक। यस सर, तो मेरा क्वेश्चन ये है कि हम सेकंड क्वेश्चन को थर्ड क्वेश्चन नहीं कर सकते, क्योंकि सेकंड ये होना चाहिए कि किस क्राइटेरिया पे हम उस टेक्निक को। दोनों का अब ऐसा ऐसा नहीं कि 1 2 3 ऐसा कुछ भी नहीं है, ये नहीं कि 1 2 3 में ले रहा हूं, क्योंकि हमने वहां बात की पहले चुनाव की बात की, देखिए वैरायटी ऑफ क्राइटेरिया होता है, फिर हमने कहा कि हर कैटेगरी अफेक्ट भी होता है, दो बात मैं कर चुका था, फिर मैंने कहा कि जो हम चुनेंगे तो उसका आधार क्या होगा, इसलिए मैं उसको चुनाव को यहां पे ले रहा हूं। तो आप इसको आपकी मर्जी, आप 1 2 3 भी कर सकते हैं, 2 3 1 भी कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत ऐसा कि नहीं, इसे सीक्वेंस में होगा, इसे सीक्वेंस में नहीं है, हम इसलिए क्राइटेरिया की बात बाद में, ताकि ये थोड़ा लेंदी है और उसको आप समझना आसान होगा। ओके, वहां पर क्राइटेरिया का इशू आएगा, उसके बगैर तो चुन नहीं सकते हम, इसलिए मैंने लिंक किया तीनों को। इट इज नॉट कि क्वेश्चन नंबर 1 देन 2 एंड नंबर 3, ऐसा नहीं है। ओके सर, ओके, थैंक यू सर, ओके, थैंक यू सो मच, थैंक यू, सी यू, थैंक यू सर, थैंक यू सो मच, थैंक यू, थैंक यू सर, ओके, थैंक यू, थैंक यू।